हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्प्लेंडेड ब्रेन्स। आज का जो वर्ड मैंने चूज़ किया है वो है हार्ट मर्मर। इंग्लिश मीनिंग ऑफ हार्ट मर्मर इज़ अ साउंड हर्ड ऑन लिसनिंग टू द हार्ट। हिंदी में इसका मतलब होता है दिल की धड़कन, दिल के धड़कने की आवाज़। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, बेल आइकन पर प्रेस करिएगा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।